दोस्तों इस दादी अम्मा का फोन कवर टूट जाता है जिससे वह जोड़ने की कोशिश कर रही होती है। तभी वहां पर एक बदमाश लड़का आ जाता है और दादी के उस टूटे हुए फोन कवर को उठाकर फेंक देता है, जिसके बाद ये लड़की उस फोन कवर को उठाकर ले आती है। इसके बाद ये लड़की उस दादी अम्मा के लिए फोन कवर बनाने की तैयारी करने लगती है और इस लकड़ी को काटकर काफी सुंदर से डिजाइन को तैयार करने लगती है। और हाँ दोस्तों, आपको लास्ट वाले सीन को तो भूल कर भी मिस नहीं करना है, क्योंकि लास्ट में ये लड़की दादी के लिए कमाल की चीज को बना देती है। और दोस्तों इस लड़की को इस फोन कवर को बनाने में 3 घंटे से अधिक का समय लग जाता है, लेकिन आपको इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल सब्सक्राइब करने में 1 सेकंड भी नहीं लगेगा, तो प्लीज कर दीजिए। फाइनली ये लड़की दादी अम्मा के लिए काफी सुंदर से फोन कवर को बनाकर रेडी कर देती है, जिसे देखने के बाद वह काफी खुश हो जाती है।